ओके गाइस, तो कैसे हो आप सब। मैं हूं आपके दोस्तों का दोस्त, एक बार फिर से देव के एस आपके साथ जुड़ चुके हैं। खेलेंगे कॉल ऑफ ड्यूटी। तो भाई आज फिर से खेलने वाला मैं कॉल ऑफ ड्यूटी। स्टार्ट करते हैं मल्टीप्लायर में। जैसे कि मैंने कहा था पिछली वीडियो में, मैंने खेला था कॉल ऑफ ड्यूटी किलर हाउस फ्रंटलाइन, और आज मैं खेलने वाला हूँ किलर हाउस ये हाई जैक। क्यों भाई, मेरे पास ना अच्छे गेम्स कम थे, तो मैं सोचा इस बार इसी गेम को मैं बहुत लंबा खींचूंगा, बहुत सारी वीडियोज आएंगी इस पर। तो स्टार्ट करते हैं हाई जैक के साथ। स्टार्टेड। और धीरे धीरे भाई मेरी लेवल भी बढ़ रही है। मैं आपके साथ शायद से 17 लेवल के, जब मैं 17 लेवल पे था तब स्टार्ट किया था आपके साथ। तब मेरे पास काफ़ी चीज़ें खुल गई हैं फ़िलहाल तो, पर अभी बहुत सारी गनें खुलना बाकी हैं। चिंता नहीं है, चिंता आई मीन टेंशन नॉट। खेलते रहेंगे भाई, खेलेंगे हम खेलेंगे। एक सेकंड भाई, मैं ना सोच रहा हूँ मैं ईयरफोन्स लगा लूँ। ये ईयरफोन्स लगाऊंगा ना, उससे थोड़ी भाई मतलब साउंड क्वालिटी आएगी, तो फुटस्टेप्स आएंगे। वैसे फुटस्टेप्स है ना, इसमें कोई ज़रूरत नहीं होती फुटस्टेप्स की, पर कोई नहीं। और हमेशा की तरह मैं पता नहीं मेरी वॉइस कैसी आ रही है। ओके गाइस। ये क्या है। तो भाई मैंने अपने ईयरफोन लगा लिए हैं। ओके, ये चुप कर यार। ठीक है। अबे ये भाई यार, एक बंदा है अजीब से नाम का, परेशान कर रहे हैं, मतलब होते हैं कमेंट। ठीक है। वाह, लॉस्ट। बहुत अच्छी बात है यार। कहाँ से मार रहे हैं भाई, कहाँ से मार रहे हो तुम लोग। वाह। आते ही मर गया। चेंज जाओगे। ठीक है, अब स्टार्ट। अब आ जाओ कोई। दम है किसी में। अरे यार, मैं इसको वो ढंग से लगाया नहीं है यार, अब दिक्कत होगी। मैं ना कहाँ से जाऊँगा। देखा, ऐसे मार। ओ ये बंदा अपना ही बंदा है, चलो कोई नहीं। भाई रुक जा, थोड़ी हेल्थ बढ़ने दे। यार वहाँ बंदा बैठा था, उधर बंदा बैठा है जहाँ मुझे होना चाहिए, वहाँ उस टीम का बंदा बैठा है। वाह, बैड किस्मत यार, बैड किस्मत। ये अच्छा लगता है यार, मैंने ये इसके आगे नहीं जाता। नहीं, ये एक लाइन है, इसके आगे मैं जा ही नहीं सकता। सिक्योरिटी सर्विसेज नहीं है भाई। कौन मारा भाई, बचा लो। ठीक है, रुक जाओ, इधर से ना थोड़ी देर रुकता हूँ। ठीक है, कैंपिंग पे आ जाओ। Reload. Reload is important. क्या यार ये। अरे एक काम करो, ये है ना,
ये डाल दो। ये क्या होता है ये? ठीक है। ये फ्रेंडली क्यों होता है? एक काम करते, पता है एक चीज़ बहुत अच्छी लगती है मुझे, मैं बताता हूँ। ये ना साइड से जो रास्ता रास्ता होता है ना, भाई यार मैं तो नहीं वाला। हाँ, अब बताएगा। देखा भाई, ऐसे खेलते हैं, ऐसे खेलते हैं। हे, देखा देव KS01। अब देखना, ये भाई हाईजैक में ना ये अच्छा ही रहता, मतलब मैं जिस हिसाब से मेरा है ना, हाईजैक में इतना सही नहीं रहता, हाईजैक उतना बढ़िया नहीं रहता एज पर कंपेयर टू मी। ओके, तो गाइस एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है। मैंने जैसे अभी आपको बोला था ना पिछली वीडियो में, है ना, तो मैंने जैसे अभी आपको बोला था पिछली वीडियो में, मैंने ये किलर हाउस बोला है, और तो ऐसा होता भाई, उल्टा हो गया कि मैं ना ये पहले ये हाईजैक वाली वीडियो डालने वाला हूँ। सब कुछ छोड़ो, अब मैं हाईजैक वाली वीडियो डालूंगा। पहले हाईजैक फिर किलर हाउस, ठीक है? ओके, यहाँ आओ। थोड़ा नहीं है, पहले इस पर कर दो ना यार, क्या है इस पे? नहीं, ठीक है, एक काम करो, इस पे जाओ। सप्रेसर, ठीक है, चलो भाई फिर से स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं बहुत दिनों बाद भाई वीडियो बना रहा हूँ, और जो मैंने बोला था पिछली वीडियो में, बोला पिछली वीडियो में वीडियो बनाई थी, बट उसे अपलोड नहीं किया, पहले से अपलोड कर दिया है। और भाई थोड़ी कट वट करके चेंजेस हैं। चलो भाई खेलते हैं। और भाई क्या, एक बंदे ने पूछा कि आप कितने क्लॉक खेलते हो? भाई मैं 2 क्लॉक ही खेलता हूँ। मैं 4 क्लॉक, डायरेक्ट 4 क्लॉक खेलने की कोशिश की थी, पर भाई खेल नहीं पा रहा था। तो देखते हैं, मैं सोच रहा हूँ ज़्यादा 10 मिनट से ज़्यादा ऊपर की वीडियो ना जाए, पर क्या करें, क्या कर सकते हैं। इस बार ना देखते हैं स्नाइपर पर कुछ काम कर पाए। ठीक है, अरे पहले ये रखता। हेलो दोस्तों, कैसे हो? एक बंदा, हाँ मैं इसके पीछे जाऊँगा, इसके पीछे जाऊँगा। मैं आज तक इसके पीछे नहीं गया यार, मुझे इसके पीछे जाना है। जल्दी करो, 1 स्टार्ट। मैं इसके पीछे जाऊँगा। अरे यार कितना अच्छा है, बिल्कुल एक रूम टाइप का है। यहाँ स्पॉन हो चाहिए बंदे तो, यहाँ है मज़ा मज़ा। और भाई एक और चीज़ बता रहा हूँ, ये ना फ्रंट साइड है ये, आई थिंक सो, शायद से ये फ्रंट साइड है, क्योंकि यहीं से तो होता है, बोट चलती है। हाँ ये फ्रंट साइड है, ठीक है। अरे यार भाई थोड़ा टाइम दे दिया करो मारने का, तुम लोग तो धड़े जा रहे हो। हाँ कौन मार रहा है? टाइम, अरे यार लेआउट चेंज नहीं करना है मुझे, लेआउट नहीं, लोड आउट। नहीं सॉरी, लेआउट। हाँ भाई वो बंदे ज़्यादा अच्छे खेल रहे हैं हमसे। अरे यार मैं कैसे बचूं उनसे? नहीं, हाँ चेंज लेआउट, ये चेंज, ठीक है। अब आया थोड़ा कुछ काम, अब थोड़ा प्लेयर खेलेगा ना, आई विल प्ले लाइक अ प्लेयर। हम तो यहाँ बीच से आके, अरे किसने मारा है भाई? इतने खतरनाक हो कैसे सकते हैं? वेरी डेंजरस, डेंजर। भाई बढ़ जाएगा मेरे।
एक मिनट भाई। ठीक तो यार मनी कौन मार रहा है यार मुझे भाई बता। मतलब दोस्त तो आप मतलब पता चलिए उस साइड इनके बनने हैं, बनने इनके इस साइड है। वाह कितना प्रो हूँ ना मैं इन्हें ऐसे मारना पड़ेगा। मैं समझूँ उनके बंदे थे कहाँ और मार कैसे रहे थे, उनकी स्ट्रैटेजी क्या थी। मैं सोचूँ आया नहीं है, मार पहले रहते थे। यहाँ सब देखो, यहाँ से यहाँ कोई मैं उसे मार रहा हूँ भाई। वो कुछ क्या है, वो क्या रहा है यार। 1833 देख रहे भाई फिर। ए यार कैसे मार रहे हैं। भाई तो यार मतलब यार बिल्कुल ये देखो देखो देख रहे हो, आधी बार तो मैं ही मर रहा हूँ। तो यहाँ से काम नहीं चलेगा, मुझे यहाँ बीच से जाना पड़ेगा क्योंकि ये बंदे तो यार मारे ही जाने। अरे यार ये क्या है, एक तो कैंप है ना। रुक जाओ, इस बंद जिसने मुझे मारा था इस बार अब तो वो मरेगा। ये भाई क्या मैं बहुत बेकार खेलता हूँ। ठीक है हो जा। ये देखो भाई, देख रहे हो अब, देख रहे हो अब, फिर देख रहे हो देख रहे हो फिर। कोई नहीं guys, फिर भी मैंने अच्छा खेला, मैंने मेरे अपने हिसाब से अच्छा खेला। तो आई गो फॉर दिस वीडियो गाइस, टिल देन बाय बाय।